नमस्ते एवरीवन। आज इस वीडियो में हम एक बहुत ही खास पॉइंट की बात करने वाले हैं, एक्यूप्रेशर पॉइंट, जो आपको कोल्ड और गले की खराबी, कफ जो खांसी हो जाती है और आपको साइनसाइटिस और माइग्रेन जैसी प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाता है। ये पॉइंट गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल डिजीज़ के लिए भी काफ़ी अच्छा है, पेट संबंधी बीमारियों के लिए। तो जहाँ पर मैं दिखा रही हूँ ये पॉइंट कहाँ पर है, ये पॉइंट हमारा आपको मिलेगा जैसे ये पहली जो उंगली है हमारी, जिसे हम इंडेक्स फिंगर बोलते हैं, उसके एकदम नीचे और थंब के नीचे, तो एग्जैक्टली इन द सेंटर। अभी हम थोड़ा सा ऑयल ड्रॉप्स लेंगे। ये मैं मस्टर्ड ऑयल के ड्रॉप्स ले रही हूँ, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और ऑयल का यूज़ करते हुए मैं धीरे धीरे इस पॉइंट को मसाज के थ्रू वार्म अप करूँगी। उसको स्टिमुलेट करना है अच्छे से। तो इसको मैं क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अच्छे से इसकी मसाज कर रही हूँ। अब इसको ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर अच्छे से मसाज करना है। ध्यान रखें कि जो आपका प्रेशर है अंगूठे का, वो ना तो बहुत ज़्यादा होना चाहिए, ना ही बहुत कम। प्रेस एंड रिलीज़ मेथड भी हम इसमें कर रहे हैं। थोड़ा प्रेस करेंगे और रिलीज़ करेंगे, प्रेस रिलीज़। पर प्रेस करके आपको एकदम से अपने थंब को ऊपर नहीं लेना है, थोड़ा सा लूजन अप करना है। इस तरह से हम इसकी कंटिन्यूसली मसाज करते रहेंगे। अब हम फ्रंट पर भी करेंगे। फ्रंट पर भी हम ऑयल के 2 ड्रॉप्स डालेंगे और फ्रंट साइड पर भी एग्जैक्टली जहाँ हम बैक साइड पे थे उसी के फ्रंट पर हम उस पॉइंट को निकालेंगे, जैसे दिख रहा है यहाँ पर, एग्जैक्टली उसी एरिया पर जहाँ हमने पीछे निकाला था, थंब के और इंडेक्स फिंगर के बीचों बीच। अब इस तरह से हम इसकी भी मसाज करेंगे अच्छे से। वही मेथड से क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, प्रेस एंड रिलीज। अच्छे से इस पॉइंट को हमें प्रेस करना है, रिलीज़ करना है कई बार, और क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज इसकी मसाज करनी है। इसको अच्छे से स्टिमुलेट करना है हमें। अब हम दूसरे हाथ में भी यही करेंगे। तो आप दोनों हाथ में करेंगे तो जल्दी ही इसका फ़ायदा आपको नज़र आएगा। तो आपको दोनों ही हाथ में ये ट्रीटमेंट करना है। जहाँ पे मैं अभी फ्रंट और बैक दोनों साइड इस पॉइंट का मसाज करूँगी, दूसरे हाथ में भी। तो टोटल टाइम इसमें 5 मिनट से ज़्यादा नहीं लगता है और आपको 5 मिनट्स मिनिमम इसको करना है। सपोज़ आपने अगर 2.5 मिनट एक हाथ में किया है तो दूसरे हाथ में भी आप इक्वली करेंगे। अच्छे से मसाज करके इसको स्टिमुलेट करेंगे। इमीडिएटली आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। काफ़ी व्यूअर्स ने मेरे इंग्लिश चैनल पर, जो योगा शक्ति नाम से है, बोला कि इस वीडियो को हिंदी में डालिए। तो आई होप आप सबको इसका फ़ायदा मिलेगा। इसको ट्राई करिए और सबके साथ शेयर करिए। थैंक यू एवरीवन।